Hello students, welcome to Bluebird Public School. How are you all? I hope you all are fit and fine at your places. Students, today we will study English. Let's start. Students, there are many letters and the group of these letters is called alphabet. Okay? एंड अगर मैं आप सबसे पूछूं ए क्या है, ए एक लेटर है, ठीक है. बी क्या है, बी एक लेटर है. इन सभी लेटर्स के ग्रुप को, सेट को हम क्या बोलते हैं, अल्फ़ाबेट बोलते हैं, ठीक है. इन सभी लेटर्स के ग्रुप को हम क्या बोलते हैं, अल्फ़ाबेट बोलते हैं, ठीक है. के क्या है, के एक लेटर है. ओके. हाउ मैनी लेटर्स आर देयर इन द इंग्लिश लैंग्वेज? देयर आर 26 लेटर्स इन द इंग्लिश लैंग्वेज. इंग्लिश लैंग्वेज में टोटल लेटर्स कितने होते हैं, 26 होते हैं, ठीक है. और इन 26 लेटर्स के ग्रुप को हम क्या बोलते हैं, अल्फ़ाबेट बोलते हैं. ओके. नाउ नेक्स्ट स्टूडेंट्स है हमारे पास फॉर्म्स ऑफ लेटर्स, ठीक है. लेटर्स की फॉर्म्स हैं, कैपिटल लेटर्स एंड स्मॉल लेटर्स. देयर आर 2 फॉर्म्स. ओके. फर्स्ट है कैपिटल लेटर्स. आप देख रहे हो ए कैपिटल में है, बी भी कैपिटल में है, जेड तक यहाँ पे सारे लेटर्स कैपिटल लेटर में बने हैं, है ना. स्मॉल लेटर्स में देखते हैं, ए स्मॉल में है, बी भी स्मॉल में है, सभी लेटर्स यहाँ पे स्मॉल लेटर्स में है, ठीक है. आप देख रहे हो ए कैपिटल में ऐसे बनता है और स्मॉल लेटर्स में ऐसे बनता है ना. नेक्स्ट है स्टूडेंट्स हमारे पास साउंड्स ऑफ लेटर्स, ठीक है. देयर आर 2 साउंड्स ऑफ लेटर्स. फर्स्ट साउंड इज वोवल साउंड. वोवल, टोटल वोवल्स कितने होते हैं, 5, ठीक है. दैट इज ए, ई, आई, ओ, यू. एंड द सेकेंड साउंड इज कॉन्सोनेंट साउंड. टोटल कॉन्सोनेंट्स कितने होते हैं, 21. बी, सी, डी, एफ, जी, एच, है ना. तो ये सब हमारे क्या है, कॉन्सोनेंट्स हैं और ये सब हमारे वोवल्स हैं. हाउ मैनी वोवल्स आर देयर इन द इंग्लिश लैंग्वेज? देयर आर 5 वोवल्स. ओके. एंड हाउ मैनी कॉन्सोनेंट्स इन द इंग्लिश लैंग्वेज? 21 कॉन्सोनेंट्स. आपको भी ऐसी प्रैक्टिस करनी है इसकी.